જુબિલી ગાર્ડન ચોક સ્થિત મહાત્મા ગાંધીની પ્રતિમા ખાતે પૂર્ણ થઈ હતી. જેપી નડ્ડાએ જણાવ્યું કે આ ધરતીએ અનેક સંત મહાત્માઓને જન્મ આપ્યો છે. બધી જ જગ્યાએ તિરંગાજ જોવા મળી રહ્યા છે. જેથી આઝાદીનો સમય યાદ આવે છે. આઝાદ ભારતની તસવીર સ્થાપિત કરવામાં ગુજરાતનું બહુ યોગદાન છે. મહાત્મા ગાંધીની ભૂમિને ભૂલી ન શકાય. સરદાર વલ્લભભાઈ પટેલને પણ ન ભૂલી શકાય કોંગ્રેસના મિત્રો. તમને એક જ પરિવાર યાદ રહે છે.

उनका भी संबंध इस पवित्र माटी से जुड़ता है जिन्होंने इस देश को अमृतकाल से लेकर विकसित भारत के सपने को साकार करने के लिए संकल्प लिया है और इसीलिए मैं कहता हूं कि इंडिया इन द मेकिंग और इंडिया एज ए डेवलप्ड नेशन इंडिया एज ए नेशन इसमें गुजरात का बहुत बड़ा योगदान है बहुत बड़ा योगदान है मैं यहां यह भी कहना चाहता हूं कि ये जो तिरंगा यात्रा है आज इसकी शुरुआत मुझे यहां राजकोट से करने को मिल रही है कल सूरत में आगे चल करके वडोदरा में और अहमदाबाद में इस तरीके की बड़ी बड़ी विकास यात्राएं निकलेंगी और तिरंगा यात्रा निकलेगी लेकिन ये तिरंगा यात्रा तालुक तक पहुंचेगी मंडल तक पहुंचेगी हर तालुक में जाएगी और हमारा तिरंगा यात्रा का क्रम 15 अगस्त तक चलता रहेगा और तिरंगा हर घर तिरंगा इस कार्यक्रम को हम सफल बनाएंगे इसके लिए आप सब लोग लगे हैं इसको मैं आप सबके लिए शुभकामनाएं देना चाहता हूं मैं विशेष करके युवा साथियों से अपील करना चाहता हूं मैं विशेष करके युवा साथियों को याद दिलाना चाहता हूं कि मित्रों ये आजादी हमको आसानी से नहीं मिली है मित्रों ये आजादी हमें ऐसे ही नहीं मिल गई है इस आजादी को पाने के लिए हमारे हजारों नौजवानों ने अपने जीवन का बलिदान दिया है जीवन का बलिदान दिया है हमारे लाखों परिवारों ने आजादी की लड़ाई में अपने आप को आहूत कर दिया हमारे लाखों परिवारों ने न सुख देखा न चैन देखी न दिन देखा न रात देखी सिर्फ अपने भारत को मां भारती को आजादी दिलाने के लिए उन लोगों ने हर तरीके से योगदान दिया है और इसी कारण से आज हमारा भारत आजाद हुआ है आज ये समय है आज ये मौका है मैं देख रहा था कि गांधी जी के रूप में सरदार पटेल के रूप में कुछ लोग यहां पर आए हैं मैं उनको भी नमन करता हूं जो उनके माध्यम से लोग गांधी जी को याद करेंगे सरदार पटेल को याद करेंगे